अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। जंबो कश्मीरी राह के बच्चे इस टाइम पे मौजूद है हमारे पास। इसके साथ आता है सनकिनोर और इसके साथ ब्लू टर्कई और इसके साथ आपको मिलेगा येलो पिन फेदर में रिंग नेक के बच्चे। ये येलो पिन फेदर का बच्चा सनकिनोर टर्कई से अवेलेबल है। किनोर सनकिनोर के बच्चे अवेलेबल हैं। राह के बच्चे बुल साइज में अवेलेबल हैं माशाल्लाह। के साथ अफ्रीकन ग्रे का बच्चा जंबो साइज का बच्चा अवेलेबल है।